बनेगी सोने से असली जरी ही की जाली, लगाई जाएगी फिजा के हाथ से चांदी। हंसी कलम से हसन खुद करेंगे खत्ताती, लिखेंगे कब्र पे आयात सारी कुरान की। लहद पे तोहफे रहमान रखा जाएगा, अली के हाथ का कुरान रखा जाएगा। बनेगा देखना ऐसा बतूल का रोजा, बनेगा देखना